We are doing chapter working of institutions. In this you have done legislature and we are doing executive. And in executive we have done council of ministers and then two types of executive, permanent and political. And then we have done powers of prime minister, who is the prime minister of the country is elected. And now today I'm going to start with how the president of the country is elected and write his powers. Our next topic is how the president of the country is elected and write his powers. President ki powers paper mein do tarah se puchi jati hai, kahi par to simple question de dete hain, write the powers of president. Theek hai, to fir to apne mix sa likhna hota answer. Theek hai, kahi par kya karte hain paper mein dete hain, write the emergency powers of president. Then you have to write only emergency powers, aapko baki fir nahi likhni. फिर आपको सिर्फ इमरजेंसी पावर्स लिखनी है, तो आपको पता चल जाएगा पेपर में आपने कैसे करना है. अगर पावर्स ऑफ प्रेजेंट है देन कंबाइन, अगर नहीं है कंबाइन, अकेला पूछा है राइट द इमरजेंसी पावर्स ऑफ प्रेजेंट, देन यू हैव टू राइट ओनली इमरजेंसी पावर्स. इज इट क्लियर? तो फर्स्ट इज हाउ द प्रेजिडेंट ऑफ द कंट्री इज इलेक्टेड. प्रेजिडेंट, यू नो इट वेरी वेल, यू हैव डन. प्राइम मिनिस्टर इज द हेड ऑफ द गवर्नमेंट एंड द प्रेजिडेंट इज द रियल हेड ऑफ द स्टेट. फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको ये बताना चाहिए प्रेसिडेंट इज द रियल हेड ऑफ द स्टेट, ही इज द नॉमिनल हेड ऑफ द कंट्री. नॉमिनल हेड कहते हैं प्रेसिडेंट को, ठीक है? तो हम कहेंगे ही इज नॉट इलेक्टेड डायरेक्टली बाय द पीपल. कभी सुना है प्रेसिडेंट की इलेक्शंस होती हैं? नो, ही इज नॉट इलेक्टेड डायरेक्टली बाय द पीपल, ही इज इलेक्टेड बाय. अब प्रेसिडेंट को इलेक्ट कौन करते हैं? एमपीज, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट एंड एमएलएज, MLAs, MPs and MLAs, या MPs, members of parliament and members of legislative assemblies, members of legislative assemblies of the states elect the president of the country. Now listen again, he is not elected directly by the people. कभी भी president की elections नहीं होती direct way से. He is elected in an indirect way. कौन करता है president को elect? MPs, members of parliament and MLAs, members of legislative assemblies of the state elect the president. A candidate that stand for the post of president, जो भी candidate president की post के लिए खड़ा होता है, he must get majority of votes. उसे majority of votes चाहिए होते हैं to win the election. Listen again, candidate that stand for the post of president need majority of votes to win the election. जिसे majority of votes मिलते हैं वो क्या बन जाता है? President of the country. So listen again, president is the head of the government, he is the nominal head of the country. क्योंकि nominal क्यों बच्चे? आपने bill वाला process सारा पढ़ा ना, कि money bill prior information से होता है और जब president के पास जाता है president can't delay, president has to sign. Ordinary bill president एक बार delay कर सकते हैं, दूसरी बार अगर दोबारा प्रेसिडेंट के पास जाता है तो प्रेसिडेंट कांट डिले दैट बिल, प्रेसिडेंट हैज टू साइन. उसे साइन, प्रेसिडेंट को साइन करने होते हैं उनपे. तो इट मींस प्रेसिडेंट की चाहे चेंजेस लोकसभा ने माने चाहे नहीं माने, सजेशंस विच आर गिवन बाय द प्रेसिडेंट टू मेक चेंजेस इन द बिल, अगर लोकसभा ने नहीं भी माने तो प्रेसिडेंट हैज टू साइन. इट मींस वो नॉमिनल हेड है, ठीक है? तो फिर एक हम कहेंगे ही इज इलेक्टेड इन एन इनडायरेक्ट वे. He is not elected directly by the people. He is elected in an indirect way. कौन elect करता है? By the MPs, members of parliament and members of legislative assemblies of the state. अब candidate who stand for the candidates जो भी present elections के लिए खड़े होते हैं, उनमें से जिसको majority of votes मिल जाए, maximum votes मिल जाए, that person is declared winner. वो बन जाते हैं, वो person क्या बन जाता है? Country का president. Now is it clear? अब powers of president. How the president is elected, I think it's clear. Now the powers of president. अब इसमें हम सबसे पहले तो appointment वाला सारा आप दिमाग में सोचो कि first point एक paragraph की form में भी बन जाए ना, no problem. But in that you have to write all the appointments done by the president. तो इसमें आप सबसे पहले तो main बताओगे prime minister के बारे में. You know it very well. प्राइम मिनिस्टर कौन बनता है? लीडर ऑफ मेजोरिटी पार्टी इन लोकसभा. वो पर्सन क्या बन सकता है? प्राइम मिनिस्टर. बट वो अपने आप आके नहीं खड़े हो जाते कि पर्सन जो भी मेजोरिटी पार्टी का लीडर होता है वो अपने आप आके नहीं कहता कि मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ. नो, आप कहोगे कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री
इज अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट. अब आपको इतना तो पता ना, लीडर ऑफ मेजोरिटी पार्टी लोकसभा जो भी होता है, दैट पर्सन इज अपॉइंटेड एज प्राइम मिनिस्टर बाय द प्रेसिडेंट. नाउ लिसन अगेन, लीडर ऑफ मेजोरिटी पार्टी लोकसभा, लीडर ऑफ मेजोरिटी पार्टी लोकसभा इज अपॉइंटेड एज, उसे क्या अपॉइंट किया जाता है, प्राइम मिनिस्टर. लीडर ऑफ मेजोरिटी पार्टी लोकसभा इज अपॉइंटेड एज प्राइम मिनिस्टर बाय द प्रेसिडेंट. अब ये देखो, प्रेसिडेंट ने सबसे पहले तो प्राइम मिनिस्टर को ही अपॉइंट किया, ठीक है. नेक्स्ट आप बताते जाओगे गवर्नर्स ऑफ द स्टेट, मेंबर्स ऑफ इलेक्शन कमीशन. यू हैव डन ऑल इलेक्शन कमीशन टॉपिक जब आपने किया था, इन दैट यू हैव रेड के मेंबर्स ऑफ इलेक्शन कमीशन आर अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट. तो आप ये सारे कवर करोगे, गवर्नर्स ऑफ द स्टेट, मेंबर्स ऑफ इलेक्शन कमीशन, अम्बेसडर्स टू अदर कंट्रीज, ठीक है. तो ये चीफ जस्टिस एंड अदर जजेस ऑफ जुडिशरी आर अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट. लिसन अगेन, आप इसमें सार सबके बारे में, फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप प्राइम मिनिस्टर के बारे में बताओगे, देन यू विल राइट अबाउट ऑल गवर्नर्स ऑफ द स्टेट, अम्बेसडर्स टू फॉरन कंट्रीज, फिर आप बता दोगे कि मेंबर्स ऑफ इलेक्शन कमीशन, ये सब इनको कौन अपॉइंट करता है. दे ऑल आर अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट, चीफ जस्टिस, अदर जजेस ऑफ द जुडिशरी, दे आर ऑल्सो अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट. इज इट क्लियर? साथ में ही आप बताओगे टू मेंबर्स इन लोकसभा, यू हैव डन दिस, यू हैव डन लोकसभा एंड राज्यसभा, तो इसमें से आप ये पॉइंट कवर कर सकते हो. टू मेंबर्स इन लोकसभा आर अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट फ्रॉम एंग्लो इंडियन कम्युनिटी, यू हैव डन दिस, है ना. तो आप इसमें लाके फिर लिख दोगे टू मेंबर्स ऑफ लोकसभा फ्रॉम एंग्लो इंडियन कम्युनिटी आर अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट. फिर आप राज्यसभा के बारे में भी बता दोगे, 12 मेंबर्स ऑफ राज्यसभा आर अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट फ्रॉम डिफरेंट फील्ड्स सच एज मैथ, साइंस, लिटरेचर, स्पोर्ट्स एक्सेट्रा, ठीक है. तो एक फुल एक पैराग्राफ की फॉर्म में आपका फर्स्ट पॉइंट बन जाएगा. सारी अपॉइंटमेंट्स को लेके आप इसमें कवर कर दो, कोई बात नहीं. अगर बीच में से कुछ रह जाए नो प्रॉब्लम, मीन्स फर्स्ट पॉइंट जब आपने लिखना है तो सारी अपॉइंटमेंट्स को लेके कवर कर दो. स्टार्ट विद प्राइम मिनिस्टर एंड देन विद इलेक्शन कमीशन, गवर्नर्स ऑफ द स्टेट, एंड देन अबाउट चीफ जस्टिस एंड अदर जजेस. तो इस वे से अम्बेसडर्स टू फॉरन कंट्रीज, ये सारा आप पहले कवर कर दो. देन मेंबर्स, टू मेंबर्स ऑफ लोकसभा एंड देन 12 मेंबर्स ऑफ राज्यसभा. तो ये भी आप इसमें कवर कर दोगे, अपॉइंटमेंट वाला सारा पॉइंट क्लियर, ठीक है. अब नेक्स्ट, यू हैव डन के कोई भी बिल प्रेसिडेंट के साइन के बिना वो एक्ट नहीं बनता, बिल पावर में नहीं आता, बिल लॉ नहीं बनता विदाउट द सिग्नेचर ऑफ प्रेसिडेंट. आपने दोनों में पढ़ा, ऑर्डिनरी एंड मनी बिल दोनों में आपने पढ़ा कि बिल बिकम्स लॉ आफ्टर द सिग्नेचर ऑफ प्रेसिडेंट, बिल बिकम्स लॉ. अब बिल वाला पॉइंट एक ही में कर दो, सेकंड पॉइंट में सारा बिल को लेकर लिख दो कि बिल बिकम्स लॉ आफ्टर द सिग्नेचर ऑफ, आफ्टर द अप्रूवल ऑफ प्रेसिडेंट. फिर साथ में बताओ, मनी बिल इज इंट्रोड्यूस्ड विद द प्रायर इंफॉर्मेशन ऑफ प्रेसिडेंट. मनी बिल कैन ओनली बी इंट्रोड्यूस्ड इन द लोकसभा विद द प्रायर इंफॉर्मेशन ऑफ प्रेसिडेंट. तो ये आप बिल वाले में सारा कवर कर दोगे. लिसन अगेन, बिल, बिल बिकम्स लॉ आफ्टर द सिग्नेचर ऑफ, आफ्टर द अप्रूवल ऑफ प्रेसिडेंट. मनी बिल कैन ओनली बी इंट्रोड्यूस्ड इन लोकसभा, तभी लोकसभा में इंट्रोड्यूस्ड हो सकता है विद द प्रायर इंफॉर्मेशन ऑफ द प्रेसिडेंट. प्रेसिडेंट की प्रायर इंफॉर्मेशन से यह बिल इंट्रोड्यूस होता है, मनी बिल. नाउ इज इट क्लियर? बिल को लेके आप बता दो. फिर आप बता सकते हो कि प्रेसिडेंट की जुडिशियल पावर्स भी है. अब इसमें आप क्या बताओगे, प्रेसिडेंट कैन समटाइम्स, प्रेसिडेंट कैन चेंज द डिसीजन ऑफ द जुडिशरी. ही कैन, आप कह सकते हो प्रेसिडेंट कई बार जुडिशरी के डिसीजन को चेंज कर सकते हैं. इसमें आप बताओगे कि प्रेसिडेंट लाइफ इम्प्रिजनमेंट को रिड्यूस कर सकते हैं किसी पर्सन की, ठीक है, उसकी डेथ सेंटेंस को माफ कर सकते हैं प्रेसिडेंट, ठीक है. तो इस वजह से, बट रेयर केसेस कैन गो टू प्रेसिडेंट, सिर्फ रेयर केसेस प्रेसिडेंट के पास जाते हैं. ये नहीं है कि सारे केसेस, हम कहते हैं कि इन अवर कंट्री जुडिशरी इज इंडिपेंडेंट एंड डिसीजन टेकन बाय सुप्रीम कोर्ट इज द फाइनल डिसीजन. बट कई बार क्या होता है, कुछ ऐसे केसेस आ जाते हैं कि कुछ केसेस प्रेसिडेंट के पास चले जाते हैं. तो उन केसेस में प्रेसिडेंट कैन, आप कह सकते हो
ए पर्सन की जो लाइफ इम्प्रिजनमेंट है प्रेजेंट कैन रिड्यूस द पनिशमेंट ऑफ द पर्सन, ठीक है। तो पार्डन द आप कह सकते हो डेथ सेंटेंस कई बार कुछ केसेस रेयर केसेस कैन गो टू प्रेसिडेंट, नो इज इट क्लियर। प्रेसिडेंट की पावर में आप जुडिशियल पावर, इसको आप जुडिशियल पावर कहोगे, ठीक है। लिसन अगेन, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव डन अपॉइंटमेंट वाला टॉपिक, देन वी हैव डन बिल वाला टॉपिक, देन जुडिशियल पावर ऑफ प्रेसिडेंट। के प्रेसिडेंट कैन रिड्यूस द लाइफ इम्प्रिजनमेंट ऑफ द पर्सन एंड कैन ऑल्सो ग्रांट पार्डन, पार्डन भी किसी की डेथ सेंटेंस को वो माफ कर सकते हैं, ठीक है। एंड रेयर केसेस कैन गो टू प्रेसिडेंट। तो इसके बाद आप साथ में और बता दोगे कि ही इज द सुप्रीम कमांडर ऑफ डिफेंस फोर्सेस, आर्म्ड फोर्सेस। प्रेसिडेंट इज द सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस। प्रेसिडेंट क्या होते हैं हमारी कंट्री के? सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस। आर्म्ड फोर्सेस के सुप्रीम कमांडर हम किसको कहते हैं? प्रेसिडेंट को। इज द सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस, ठीक है। तो नेक्स्ट आप कहोगे कि प्रेसिडेंट ओथ जो होती है, ओथ टू अदर मिनिस्टर्स, ओथ सेरेमनी दैट इज आल्सो कंडक्टेड बाय प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट ही कंडक्ट करवाते हैं ओथ सेरेमनी, डिपेंड अपॉन योर विश अगर आप ये पॉइंट कवर करना चाहते हो, अदरवाइज यू कैन लीव। एंड हियर यू विल राइट प्रेसिडेंट आल्सो एंजॉय emergency powers, यहाँ पे आप emergency powers को भी बता सकते हो, ठीक है। तो आप oath ceremony का अगर point cover करना चाहते हो, you will write like this कि president oath का जो oath ceremony है, that is all the council of ministers is also conducted by president, वो भी president ही करवाते हैं उनकी, as the name of the members are suggested by prime minister, but oath ceremony is conducted by oath ceremony of prime minister and other ministers of the council of ministers is conducted by president. आप लिख सकते हो, depend upon your wish. तो next, president also enjoy three kinds of emergency powers. Three kinds of emergency powers भी president enjoy करते हैं। अब वो कौन-कौन सी emergency powers हैं? First of all, you will write national emergency. President also enjoy three kinds of emergency powers. And first is national emergency. अब इसमें आप करोगे, if country is threatened by another country and if there is problem in law and order of the country, if country is threatened by another country and if there is problem in law and order of the country ke law and order mein problem aa rahi hai, then President can declare national emergency. President country में क्या declare कर देते हैं? National emergency. अगर country पे, जैसे आपने in chapter France, you have read कि Louis XVI made secret planning with Austria and Prussia to attack on France, है ना? तो कई बार क्या होता है? Sometimes countries threatened by the attack of other country. कई बार ऐसा कुछ threat आ जाता है कि दूसरी country attack करने वाली है country पे, ठीक है? Or sometimes if there is disturbance, अगर disturbance हो जाए, law and order नहीं है proper in the country, then under such circumstances, under such condition, president can declare national emergency in the country. If country is threatened by other country or if there is problem in the law and order of the country, then president can declare, क्या declare कर सकते हैं president, national emergency in the country. In national emergency, अब national emergency में प्रेसिडेंट जो पार्लियामेंट होती है दैट गेट्स डिसॉल्व। अब नेशनल इमरजेंसी में सेंट्रल यूनियन गवर्नमेंट नहीं होती, ऑल द पावर्स ऑल द डिसीजन फॉर द कंट्री आर टेकन बाय प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट इशू ऑर्डिनेंसेस ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी। अब ऑर्डिनेंसेस क्या होते हैं? ऑर्डर्स इशूड बाय प्रेसिडेंट ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी, ठीक है। प्रेसिडेंट इशू ऑर्डिनेंसेस ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी। ऑर्डिनेंसेस का आपको ऑर्डर मीनिंग आना चाहिए, orders issued by president during the national emergency, क्योंकि अब तो government है नहीं, union government तो है ही नहीं, तो dissolve हो गई, तो president का rule आ गया पूरी country में, president issue ordinances। फिर हम कहेंगे कि national emergency, fundamental rights of the citizens are also suspended। national emergency अगर country में आती है तो fundamental rights जो हमारे होते हैं they also suspended, वो भी suspend हो जाते हैं during national emergency, learn it। अगर कंट्री इज थ्रेटन्ड बाय अनदर कंट्री, इफ देयर इज प्रॉब्लम इन द लॉ एंड ऑर्डर ऑफ द कंट्री, देन यूनियन गवर्नमेंट फेल हो जाए,
लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन ना कर पाए तो प्रेजेंट कैन डिक्लेयर नेशनल इमरजेंसी इन द कंट्री अंडर सच सर्कमस्टांसेस यूनियन गवर्नमेंट डिसॉल्व एंड प्रेजेंट इशू ऑर्डिनेंसेस. ऑर्डिनेंसेस का मीनिंग आप बताओगे ऑर्डर्स इशूड बाय प्रेजिडेंट ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी एंड ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी फंडामेंटल राइट्स ऑफ द सिटीजंस आर आल्सो सस्पेंडेड. हमारे फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड हो जाते हैं ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी. इमरजेंसी के टाइम हमारे पास हमारे फंडामेंटल राइट्स नहीं होते. हिटलर ने सस्पेंड किया था ना फंडामेंटल राइट्स, वो तो चलो डिक्टेटर बना था है ना. तो वेमर रिपब्लिक हैड गिवन फंडामेंटल राइट्स टू द सिटीजंस ऑफ जर्मनी, बट जब हिटलर पावर में आया हिटलर तो डिक्टेटर बना था ना, इसलिए ही सस्पेंडेड सिविल राइट्स गिवन टू द पीपल ऑफ जर्मनी बाय वेमर रिपब्लिक. वो तो क्योंकि डिक्टेटर बना था तो उसने इसलिए किया. हमारे तो सिर्फ ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी हमारे फंडामेंटल राइट्स कैन बी सस्पेंडेड बाय द प्रेसिडेंट. हमारे फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड हो जाते हैं. नेक्स्ट आप लिखोगे स्टेट इमरजेंसी फर्स्ट नेशनल सेकेंड स्टेट इमरजेंसी. अब स्टेट इमरजेंसी में आप बताओगे यस स्टेट इमरजेंसी इफ देयर इज वायलेंस इन एनी स्टेट. अगर किसी स्टेट में वायलेंस हो जाए एंड स्टेट गवर्नमेंट फेल टू कंट्रोल सच वायलेंस. लिसन अगेन, इफ देयर इज वायलेंस इन एनी स्टेट एंड स्टेट गवर्नमेंट कैन नॉट हैंडल द सिचुएशन, तो अंडर सच सर्कमस्टांसेस प्रेजिडेंट कैन डिक्लेयर स्टेट एमरजेंसी इन दैट स्टेट. फॉर एग्जाम्पल चलो हम कहते हैं कि पंजाब में ही वायलेंस हो गई, ठीक है, एंड स्टेट गवर्नमेंट अनेबल है, उसे कंट्रोल नहीं कर पा रही, देन प्रेजिडेंट कैन डिक्लेयर स्टेट एमरजेंसी इन दैट स्टेट. उस स्टेट में फिर प्रेजिडेंट का रूल आ जाता है एंड स्टेट गवर्नमेंट डिसॉल्व. उस स्टेट की गवर्नमेंट क्या हो जाती है, डिसॉल्व हो जाती है. एंड इन दैट स्टेट किसका रूल आ जाता है, प्रेजिडेंट का रूल आ जाता है उस स्टेट में. इज इट क्लियर? लिसन अगेन, इफ देयर इज वायलेंस इन एनी स्टेट एंड स्टेट गवर्नमेंट अनएबल टू कंट्रोल द सिचुएशन, देन प्रेजिडेंट कैन डिक्लेयर स्टेट एमरजेंसी इन दैट स्टेट एंड स्टेट गवर्नमेंट डिसॉल्व. तो ऐसे टाइम में स्टेट गवर्नमेंट डिसॉल्व हो जाएगी, स्टेट कम्स अंडर डायरेक्टली कम्स अंडर द कंट्रोल ऑफ प्रेजिडेंट, प्रेजिडेंट का रूल आ जाता है. एंड देन आपने सब लिस्ट सिस्टम पढ़ा ना, देन ओन द सब्जेक्ट्स ऑफ लिस्ट सिस्टम, ओन द सब्जेक्ट ऑफ स्टेट लिस्ट. जो 66 सब्जेक्ट्स है ना स्टेट लिस्ट में, देन पार्लियामेंट मेक्स लॉ ऑन द सब्जेक्ट ऑफ स्टेट लिस्ट. तो ऐसी कंडीशन में क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट तो है ही नहीं, तो हु विल मेक लॉ फॉर द स्टेट. जो हमारे 66 सब्जेक्ट्स हैं, यू हैव रेड अबाउट लिस्ट सिस्टम, इन दैट यू हैव रेड यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट, कॉन्करेंट लिस्ट, रेजिडरी पावर्स. यूनियन लिस्ट में आपने पढ़े थे 97 सब्जेक्ट्स एंड इन स्टेट लिस्ट 66 सब्जेक्ट्स. अब हम उनकी बात कर रहे हैं. स्टेट गवर्नमेंट तो डिसॉल्व हो गई, तो हु विल मेक लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट. स्टेट लिस्ट में जो 66 सब्जेक्ट्स हैं उस पे लॉ कौन बनाएगा, तो वो कौन बनाएगा, पार्लियामेंट, या फिर आप कहोगे यूनियन गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट विल मेक लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट. क्योंकि हमारी स्टेट की गवर्नमेंट, जिस भी स्टेट में प्रेजेंट रूल है वहां की गवर्नमेंट नहीं है, तो हु विल मेक लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट. तो आपको इस वे से बताना है कि अंडर सच सर्कमस्टांसेस लॉ ऑन द सब्जेक्ट ऑफ स्टेट लिस्ट विल बी मेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट. तो कौन लॉ बनाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट. Now is it clear? Listen again. अगर किसी स्टेट में वायलेंस हो जाए एंड स्टेट गवर्नमेंट फेल टू कंट्रोल, स्टेट गवर्नमेंट उसे कंट्रोल ही नहीं कर पा रही, तो अंडर सच सर्कमस्टांसेस प्रेजिडेंट इम्पोज स्टेट एमरजेंसी इन दैट स्टेट. उस स्टेट में क्या हो जाएगा, प्रेजिडेंट इम्पोज स्टेट एमरजेंसी इन दैट स्टेट एंड ड्यूरिंग द टाइम ऑफ स्टेट एमरजेंसी आप कहोगे स्टेट गवर्नमेंट डिसॉल्व एंड देन लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट विल बी मेड बाय कौन बनाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट तो है ही नहीं, तो लॉ मेड ऑन द लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट विल बी मेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट. नो इज इट क्लियर? तो ये स्टेट इमरजेंसी के टाइम में होता है. नेक्स्ट, किस इमरजेंसी के टाइम हमारे फंडामेंटल राइट्स कैन बी सस्पेंडेड, ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी. किस स्टेट इमरजेंसी के टाइम, किस इमरजेंसी में लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट आर मेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, तो वो है स्टेट इमरजेंसी. ठीक है, नेक्स्ट थर्ड काइंड ऑफ इमरजेंसी पावर है फाइनेंशियल इमरजेंसी, विच
which is third emergency power, financial emergency. Financial emergency. Financial emergency. This is the third emergency power of the enjoyed by president. अब इसमें क्या होता है, अगर कंट्री में फाइनेंस की प्रॉब्लम आ जाए, ठीक है, तो कंट्री में कोई ना कोई ऐसी प्रॉब्लम आ जाए, जैसे इकोनॉमिक डिप्रेशन आ जाए कंट्री में. यू हैव रेड अबाउट इकोनॉमिक डिप्रेशन आल्सो. जर्मनी में आए थे इकोनॉमिक डिप्रेशन आफ्टर वार. जर्मनी में क्या, पूरे वर्ल्ड में आए थे इकोनॉमिक डिप्रेशन. अगर कंट्री में ऐसी वाली कंडीशन बन जाए, किसी भी कंट्री, हमारी, हम अपनी कंट्री की बात करते हैं, इफ देयर इज फाइनेंशियल प्रॉब्लम इन द कंट्री और इकोनॉमिक क्राइसिस इन द कंट्री, कंट्री में इकोनॉमिक क्राइसिस आ जाए, तो प्रेसिडेंट कैन डिक्लेयर फाइनेंशियल इमरजेंसी इन द कंट्री. प्रेसिडेंट क्या डिक्लेयर कर सकते हैं, फाइनेंशियल इमरजेंसी. अब ड्यूरिंग फाइनेंशियल इमरजेंसी सैलरीज ऑफ जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, सैलरीज ऑफ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज इंक्लूडिंग आप कह सकते हो चीफ जस्टिस एंड अदर जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट विल बी रिड्यूस्ड, उनकी सैलरीज रिड्यूस हो जाती हैं. लिसन अगेन, इफ देयर इज फाइनेंशियल प्रॉब्लम इन द कंट्री, किसी भी हमारी कंट्री में अगर फाइनेंशियल या स्टेट में ही आ जाए फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ गए, फाइनेंसेस को लेके प्रॉब्लम आ जाए, इकोनॉमिक क्राइसिस आ जाए, तो प्रेजिडेंट कैन डिक्लेयर फाइनेंशियल इमरजेंसी. एंड ड्यूरिंग फाइनेंशियल इमरजेंसी सैलरीज ऑफ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज इंक्लूडिंग, देखो उन्होंने उनको भी साथ में लिया, इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस एंड अदर जजेस, मतलब मीन्स सारे सारे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज, सैलरीज ऑफ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस एंड अदर जजेस ऑफ द कोर्ट विल बी रिड्यूस्ड, तो उनकी सैलरीज रिड्यूस हो जाएंगी अगर फाइनेंशियल इमरजेंसी आए. किस इमरजेंसी पावर में हमारे फंडामेंटल राइट सस्पेंड होते हैं, नेशनल इमरजेंसी. किस इमरजेंसी पावर में सैलरीज की डिडक्शन होती है, सैलरीज रिड्यूस हो जाती है ऑफ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ड्यूरिंग फाइनेंशियल इमरजेंसी. किस इमरजेंसी पावर में स्टेट लिस्ट पे स्टेट लिस्ट के जो सब्जेक्ट्स हैं उन पे लॉ सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है, तो ड्यूरिंग स्टेट इमरजेंसी. तो ऑर्डिनेंसेस क्या होते हैं, आप कहोगे ऑर्डर्स इशूड बाय प्रेसिडेंट, ऑर्डर्स इशूड बाय प्रेसिडेंट ड्यूरिंग द नेशनल इमरजेंसी, तो उसको कहते हैं हम ऑर्डिनेंसेस. नो इज इट क्लियर. अब प्रेसिडेंट की पावर्स आपने डिटेल में पढ़ी है. फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने आप सोचना है हाउ टू राइट एन पेपर. देखो कितना इजी मैं हूं, बिल्कुल आपको क्रैम नहीं करना, आपको इस टॉपिक को आपको अंडरस्टैंडिंग से करना है, बिकॉज यू हैव डन इन प्रीवियस चैप्टर्स ऑल द यू हैव रेड अबाउट ऑल. कि जैसे आपने इलेक्शन कमीशन में पढ़ा कि मेंबर्स आर इलेक्टेड बाय प्रेसिडेंट, यू हैव रेड इन लोकसभा एंड राज्यसभा 2 मेंबर्स देन 12 मेंबर्स, है ना, आपने सारा पढ़ा. फिर आपको गवर्नर का भी पता है कि गवर्नर जो है वो कभी भी स्टेट का पर्सन नहीं होता, यू नो इट वेरी वेल ना. पर गवर्नर जो होता है उसे अपॉइंट कौन करता है, प्रेसिडेंट, ठीक है. हर स्टेट के गवर्नर को कौन अपॉइंट करता है, प्रेसिडेंट. तो ये सारी उसकी अपॉइंटमेंट में आप बता सकते हो. और कंट्री का प्राइम मिनिस्टर, सबसे पहले तो प्राइम मिनिस्टर को ही कौन अपॉइंट करता है, प्रेसिडेंट, ये सारा अपॉइंटमेंट में बताओगे. फिर आप बिल को लेके बता दोगे कि प्रेसिडेंट के साइन के बिना कोई भी बिल लॉ नहीं बनता. फिर आप बताओगे कि प्रेसिडेंट मनी बिल तो होता ही प्रेसिडेंट की प्राइम इंफॉर्मेशन से इंट्रोड्यूस है, देखो कितनी ये पावर ही है ना. फिर हम कहेंगे नेक्स्ट, हम कहेंगे जुडिशियल पावर के प्रेसिडेंट किसी की भी डेथ सेंटेंस, अगर रियल केसेस, फर्स्ट ऑफ ऑल तो इन अवर कंट्री जुडिशियल इज इंडिपेंडेंट बट रियर केसेस कैन गो टू प्रेसिडेंट. कई बार रियर केसेस, और ऐसा हुआ भी हुआ, रियर केसेस कैन गो टू प्रेसिडेंट एंड प्रेसिडेंट कैन रिड्यूस द लाइफ इम्प्रिजनमेंट ऑफ द पर्सन, पर्सन की लाइफ इम्प्रिजनमेंट को रिड्यूस कर सकते हैं एंड कैन ग्रांट पार्डन. ग्रांट पार्डन, पार्डन भी उसके माफ भी कर सकते हैं. डेथ सेंटेंस हुई है पर्सन को तो प्रेसिडेंट कैन ग्रांट पार्डन. तो इस वे से आप बता सकते हो उसकी जुडिशियल पावर्स, ठीक है. तो इज द सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस, प्रेसिडेंट इज द सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस. वैसे भी जब ओथ सेरेमनी होती है प्राइम मिनिस्टर की एंड ऑफ अदर मिनिस्टर्स, तो दैट इज ऑल्सो कंडक्टेड बाय प्रेसिडेंट, वो भी प्रेसिडेंट ही करवाते हैं, ओथ भी प्रेसिडेंट ही दिलवाते हैं टू प्राइम मिनिस्टर एंड टू अदर मिनिस्टर. ओनली द नेम्स ऑफ द मिनिस्टर्स आर सजेस्टेड बाय द प्राइम मिनिस्टर, बट ओथ इज कंडक्टेड, ओथ सेरेमनी इज कंडक्टेड बाय प्रेसिडेंट, ठीक है. फिर आप इमरजेंसी पावर्स में बता सकते हो कि 3 kinds ऑफ इमरजेंसी पावर्स आर इंजॉयड बाय प्रेसिडेंट. वैसे हमने बिगनिंग में एक बात बोली थी, इज द नॉमिनल हेड, नॉमिनल हेड, नाम मात्र हेड है, बिकॉज प्रेसिडेंट के नाम के अंडर सारी पावर्स कौन इंजॉय कर रहा है, प्राइम मिनिस्टर. तो दैट्स व्हाई वी आर सेइंग कि इज द नॉमिनल हेड,
नॉमिनल हेड था, क्योंकि प्रेसिडेंट को एक बार डिनाई करने के बाद दूसरी बार उस बिल पे साइन करने ही होती। फिर आप कहोगे कि इमरजेंसी पावर्स में आपने नेशनल इमरजेंसी को लिखा, नेशनल इमरजेंसी में आपने बताना है कि कई बार थ्रेट आ जाता है कंट्री को, यहाँ कई बार लॉ एंड ऑर्डर में डिस्टर्बेंस होती है, तो प्रेसिडेंट कैन डिक्लेयर नेशनल इमरजेंसी। हमारे क्या चले जाते हैं नेशनल इमरजेंसी में? फंडामेंटल राइट्स, क्योंकि यूनियन गवर्नमेंट नहीं होती, यूनियन गवर्नमेंट डिसॉल्व एंड प्रेसिडेंट इशू ऑर्डिनेंसेस अंडर सच सिचुएशन। ऑर्डिनेंसेस का मीनिंग आना चाहिए ऑर्डर्स इशूड बाय प्रेसिडेंट ड्यूरिंग द टाइम ऑफ इमरजेंसी। फिर आपने कहना स्टेट इमरजेंसी, स्टेट इमरजेंसी अगर किसी स्टेट में वायलेंस हो जाए एंड स्टेट गवर्नमेंट फेल टू हैंडल, स्टेट गवर्नमेंट उसे कंट्रोल ना कर पाए, देन अंडर सच सिचुएशन प्रेसिडेंट कैन डिक्लेयर स्टेट इमरजेंसी इन दैट स्टेट। अब ऐसी कंडीशन में स्टेट गवर्नमेंट डिसॉल्व हो जाएगी, ऑल द पावर्स जो है उस स्टेट के रिगार्डिंग प्रेसिडेंट के हाथ में आ जाएंगी, एंड अंडर सच सर्कमस्टांसेस लॉ ऑन द सब्जेक्ट्स ऑफ स्टेट लिस्ट आर मेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि स्टेट तो है ही नहीं, स्टेट गवर्नमेंट तो है ही नहीं उस स्टेट की। फाइनेंशियल इमरजेंसी, किसी स्टेट में फाइनेंसिस की प्रॉब्लम आ जाए कंट्री में, या फिर आप कहोगे कि इकोनॉमिक क्राइसिस आ जाए, ऐसा कोई खतरा होए कि इकोनॉमिक क्राइसिस आने के चांसेस हैं इन द कंट्री, देन प्रेजिडेंट कैन डिक्लेयर, प्रेजिडेंट क्या डिक्लेयर कर सकते हैं? फाइनेंशियल इमरजेंसी इन द कंट्री। अब ऐसी कंडीशन में क्या होएगा? सैलरीज, सैलरीज ऑफ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज, ठीक है, आपने साथ में कहना इंक्लूडिंग, साथ में आपने बताना है सैलरीज ऑफ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज मीन्स पावरफुल लोगों की भी देखो सैलरीज साथ में रिड्यूस होती है ऐसे टाइम में। कई बार तो पार्लियामेंट के लोग अपनी सैलरीज नहीं लेते उन दिनों में, वो कहते हैं कि नो डाउट हमें सैलरीज मत दो, तो इनको कई बार मिलती भी नहीं है उन दिनों में। तो सैलरीज ऑफ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज सच एज चीफ जस्टिस एंड अदर जजेस ऑफ द कंट्री reduced during the time of financial emergency. So these are the, अगर आपको पेपर में ये क्वेश्चन आए राइट ओनली एमरजेंसी पावर्स, देन यू हैव टू राइट थ्री एमरजेंसी पावर्स। अगर आपको आता है राइट द पावर्स ऑफ प्रेजिडेंट, देन यू हैव टू राइट अकॉर्डिंग टू योर चॉइस, आप पहले दूसरी वाली पावर्स बता दो देन राइट एमरजेंसी पावर्स, डिपेंड अपॉन योर विश हाउ टू राइट, उसमें आपको कोई चॉइस नहीं, आप जैसा मर्जी लिख सकते हो। बट अगर आते ही इमरजेंसी पावर है देन यू हैव टू राइट ओनली थ्री इमरजेंसी पावर्स, ठीक है। इज इट क्लियर? फॉर द प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री इज इलेक्टेड राइट हिज पावर्स, या फॉर द प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री इज इलेक्टेड राइट हिज इमरजेंसी पावर्स। तो दिस इज टुडेज।